عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، امام بخاری کہتے ہیں ہمیں بیان کیا ابو الولید نے، وہ کہتے ہیں ہمیں بیان کیا شعبہ نے مہاجر ابو الحسن سے، وہ کہتے ہیں میں نے زید بن وہب کو کہتے ہوئے سنا، وہ کہتے ہیں کہ میں نے ابو ذر رضی اللہ عنہ کو کہتے ہوئے سنا. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر فقال، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں تھے، آپ نے فرمایا ابرد، ٹھنڈا کرو. ثم قال ابرد، پھر فرمایا ٹھنڈا کرو. حتی فاء الفیء یعنی للطلول، یہاں تک کہ سایہ ظاہر ہو گیا، یعنی ٹیلوں کا سایہ. ثم قال، پھر آپ نے فرمایا ابردو بالصلاة فإن شدة الحر من فیح جہنم، تم نماز کو ٹھنڈا کیا کرو، یقیناً جو گرمی کی شدت ہے یہ جہنم کی بھاپ اور اس کے سانس لینے کی وجہ سے ہے. امام بخاری کہتے ہیں ہمیں بیان کیا محمد بن یوسف نے، وہ کہتے ہیں ہمیں بیان کیا سفیان نے اعمش سے، وہ زکوان سے، وہ ابو سعید رضی اللہ عنہ سے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابردو بالصلاة فإن شدة الحر من فیح جہنم، نماز کو ٹھنڈا کرو، گرمی کی شدت جہنم کے سانس لینے کی وجہ سے ہے. ان دونوں حدیثوں کے اندر امام بخاری جس مقصد کے لیے حدیث لائے ہیں وہ یہ ہے کہ جہنم ابھی سے موجود ہے، پیدا کی جا چکی ہے. معتزلہ کا اس میں رد ہے جو کہتے ہیں جہنم ابھی نہیں ہے. امام بخاری یہ ثابت کرنے کے لیے حدیث لائے ہیں کہ جہنم اللہ نے بنا دی ہوئی ہے. دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی نماز سفر پہ تھے، بلال، کیونکہ اصول یہ ہے کہ جیسے ہی نماز کا وقت داخل ہو آپ نماز پڑھ لیں، جیسے ہی زوال ہوا، سورج ڈھلا، اسی وقت بلال کھڑے ہوئے اذان دینے کے لیے. آپ نے فرمایا ابرد، تھوڑا سا ٹھنڈا کرو. پھر تھوڑی دیر بعد اٹھے، پھر دینے لگے، فرمایا ابرد، تھوڑا سا ٹھنڈا کرو. تیسری دفعہ پھر دینے لگے، پھر روکا، ٹھنڈا کرو، کہ نماز کو ٹھنڈا کر کے پڑھو. نماز کو ٹھنڈا کر کے پڑھنے سے کیا مراد ہے؟ اس حدیث کی وضاحت تو پیچھے گزر گئی ہے، لیکن میں مختصر سی بات کر دوں. نماز کو ٹھنڈا کرنے سے مراد یہ ہے، کیونکہ جب زوال ختم ہو جاتا ہے نا، اس کے بعد سورج کی تپش کم ہونا شروع ہو جاتی ہے. زوال تک سورج کی گرمی بڑھتی ہے اگرچہ نیچے نہیں آتی، تو زوال کے بعد وہ اپنی بڑھکی ہوئی گرمی کو بس آگے پھینکتا ہے زمین میں، تو اس کے بعد سورج مزید تپتا نہیں ہے بلکہ ٹھنڈا ہوتا ہے. یہاں پر ٹھنڈے ہونے کا معنی یہ ہے کہ تمہیں مسجد کی طرف چل کر آنے کے لیے کچھ کچھ سائے مل جائیں، کیونکہ جس کو ہم ٹھنڈا کہتے ہیں نا گرمیوں کے اندر، تو اثر پر بھی وہ ٹھنڈا نہیں ہوتا. ٹھنڈا کرنے سے مراد ہے کہ تمہیں مسجد کے لیے آنے کے لیے کچھ نہ کچھ دیواروں کے سائے مل جائیں، تاکہ تم ان سایوں میں چل کے مسجد آ سکو. تو یہ ہے اس حدیث سے مراد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ کب ہوتی ہے؟ سخت گرمی کے اندر. سخت گرمی کے اندر ایسا ہوتا ہے، وہ بس وہ دو چار مہینے، اس میں حکم ہے کہ نماز کو تھوڑا سا ٹھنڈا کر لو. یہ تقریباً زوال کے بعد سورج تیزی سے ڈھلنا شروع ہوتا ہے، میرا خیال ہے کہ یہ کوئی آدھے پونے گھنٹے کا فرق پڑتا ہے. جیسے زوال اگر ہوتا ہے 12 بجے، تو یہ تقریباً پونے ایک یا 1 بجے کی نماز بنتی ہے. اس اعتبار سے اسی کو ابراد کہتے ہیں. اس پر فقہی بحث اور یہ سب چیزیں پیچھے گزر گئی ہیں. اب حدیث کے اندر یہ لفظ ہیں کہ گرمی کی شدت جہنم کے سانس لینے کی وجہ سے، یعنی جہنم اپنا سانس باہر نکالتی ہے، بھاپ دیتی ہے باہر کو، تو اس سے یہ گرمی ہو جاتی ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فرمایا، گویا کہ جہنم ہے تو وہ سانس دیتی ہے نا،
ये है इमाम बुखारी का इस्तदलाल कि अगर जहन्नमी बनाई नहीं अल्लाह ताला ने अभी तक तो सख्त गर्मी जो होती है ये कहाँ से होती है, ये जहन्नम से होती है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि हमें बयान किया अबुल यमान ने, वो कहते हैं हमें खबर दी शुएब ने जोहरी से, वो कहते हैं मुझे बयान किया अबू सलमा बिन अब्दुर्रहमान ने, उन्होंने सुना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु को, वो कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इश्तकत नारु इला रब्बिहा, आग ने अपने रब को शिकवा किया, फ़कालत रब्बी अकल बादी बादा, वो कहने लगी अल्लाह मेरा अपना ही हिस्सा एक दूसरे को खाया जाता है, फ़अदिन लहा बिनफसैन, अल्लाह ने उसको दो सांस लेने की इजाज़त दी, नफसिन फिशिता व नफसिन फिसैफ, एक सांस वो सर्दियों में लेगी और एक सांस वो गर्मियों में लेगी, फ़अशद्दुमा तजिदून मिन अलहर, सबसे ज़्यादा सख्त जो गर्मी तुम पाते हो, व अशद्दुमा तजिदून और सबसे ज़्यादा जो तुम महसूस करते हो ठंडक, मिन अज़्ज़म्हारीर यानी ठंडक से। इस हदीस का मतलब ये है आम तौर पर हम यही बात हमारे जहनों के अंदर है कि जो सख्त गर्मी है ना ये जहन्नम के सांस लेने की वजह से है, लेकिन ये भी जहन में रखें कि सख्त सर्दी भी जहन्नम के सांस लेने की वजह से है, क्योंकि जहन्नम के अंदर दो तबके हैं, एक तबका वो है जो इंतहाई सर्द है और एक तबका वो है जो इंतहाई गर्म है, जो सर्द है वो सर्दी की वजह से एक दूसरे को खाया जाता है, जो गर्म है वो गर्मी की वजह से एक दूसरे को खाया जाता है। तो फिर इसका मतलब है कि जहन्नम साल के अंदर दो सांस लेती है, एक सांस गर्मी का एक सांस सर्दी का, जब वो गर्मी वाला सांस लेती है तो गर्मी होती है, जब वो सर्दी वाला सांस लेती है तो सर्दी होती है। इन हदीस पर हमारा ईमान है कि जहन्नम भी सांस लेती है और उसने अल्लाह से बात की, गोया कि अल्लाह ताला के यहाँ हर चीज़ बात कर सकती है। जहन्नम ने अल्लाह से कहा अल्लाह मेरा बाज को खाया जाता है तो मुझे इजाज़त दे थोड़ा सा हल्का होने की, अल्लाह ताला ने साल में दो सांस की इजाज़त दी। यहाँ पर कुछ लोग सवाल करते हैं अगर जहन्नम के सांस लेने की वजह से ये गर्मी है तो कई इलाकों में तो गर्मी होती नहीं, जून जुलाई के अंदर भी वो इलाके ठंडे रहते हैं, और इसी तरह अगर सर्दी जहन्नम के सांस लेने की वजह से होती है तो कई इलाके ऐसे हैं वो जनवरी और दिसंबर में भी जो है ना वो गर्म ही रहते हैं, उनमें ठंडक होती नहीं, तो इसका ये कोई एतराज़ नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला ने ज़मीन पर मवाने बनाए हैं, जिन जगहों पर मवाने हैं वहाँ पर उसका तोड़ मौजूद है। मसलन किसी जगह पर अल्लाह ने इतनी ठंडक रखी है कि गर्मी जहन्नम गर्मी वाला सांस लेती है, वहाँ पर हरारत आती है लेकिन आगे से ठंडक इतनी है कि उसका दिफा कर जाती है, और कुछ इलाके ऐसे हैं वहाँ पर गर्मी और हीट इतनी है कि जहन्नम की ठंडक आती है लेकिन उस हीट का मुकाबला नहीं कर पाती। तो अल्लाह ने मवाने रखे हैं, बाकी सख्त गर्मी है कि सख्त सर्दी है, ये दोनों जहन्नम के सांस लेने की वजह से। और इमाम बुखारी का इस्तदलाल ये है कि ये मौजूद हैं तो सांस लेती हैं ना, अगर अल्लाह ने अब तक बनाई ना होती तो ये सांस ना लेती। इमाम बुखारी कहते हैं हमें बयान किया अब्दुल्ला बिन मोहम्मद ने, वो कहते हैं हमें बयान किया अबू आमिर ने और वो आकदी हैं, वो कहते हैं हमें बयान किया हम्माम ने अबू जमरा अज़ुबाई से, वो कहते हैं कुंत उजालिसु इब्ना अब्बास बी मक्का था, मैं इब्ने अब्बास के साथ बैठा करता था मक्का में, फ़अख़दतनी अल-हुम्मा, मुझे बुखार ने आन लिया, फ़क़ाला अबरिदहा अनका बिमा ज़मज़म, वो मुझे कहने लगे इस बुखार को ज़मज़म के पानी के साथ ठंडा कर, फ़इन्ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ही अल-हुम्मा मिन फ़ैह जहन्नम फ़अबरिदूहा बिल्मा, ये जो बुखार है ना ये जहन्नम की गर्मी की वजह से है, उसके सांस लेने की वजह से है, तुम इसको पानी के साथ ठंडा करो, औ क़ाला बिमा ज़मज़म, या आपने ज़मज़म का नाम लिया, शक का हम्माम, हम्माम को इसमें शक है। इमाम बुखारी कहते हैं हमें बयान किया अमर इब्न अल अब्बास ने, अमर बिन अब्बास ने, वो कहते हैं हमें बयान किया अब्दुर्रहमान ने, वो कहते हैं हमें बयान किया सुफियान ने अपने वालिद से, वो अबाया बिन रिफा से, वो कहते हैं कि मुझे खबर दी राफे बिन खदीज रदी अल्लाह अन्हु ने, वो कहते हैं मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हुए सुना अल-हुम्मा मिन फौरि जहन्नम फअबरिदूहा अनकुम बिल्मा, जहन्नम जो है बुखार जो है ये जहन्नम के जोश लेने की वजह से, तो तुम इस बुखार को पानी के साथ ठंडा किया करो।
इमाम बुखारी कहते हैं हमें बयान किया मालिक बिन इस्माइल ने, वो कहते हैं हमें बयान किया जुहैर ने, वो कहते हैं हमें बयान किया हिशाम ने उरवा से, वो आयशा रदी अल्लाह अन्हा से, वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। आपने फरमाया अल्हुम्मा मिन फैही जहन्नम फाबरिदुहा बिल्मा, बुखार जहन्नम के भाप की वजह से है, तुम इसको पानी से ठंडा करो। इमाम बुखारी कहते हैं हमें बयान किया मुसद्दद ने, वो यहिया से, वो उबैदुल्ला से, वो कहते हैं मुझे बयान किया नाफ़े ने इब्ने उमर रदी अल्लाह अन्हुमा से, वल्ला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। आपने फरमाया अल्हुम्मा मिन फैही जहन्नम फाबरिदुहा बिल्मा, बुखार जहन्नम के सांस लेने से है, तुम इसको पानी से ठंडा करो। इन चार हदीसों के अंदर ये बतलाया गया इंसान को जो गर्मी का बुखार होता है ना, वैसे बुखार की कई किस्में होती हैं, एक बुखार वो होता है जिसमें ठंडक महसूस होती है, कई किस्में, ये गर्मी का बुखार, गर्मी का बुखार भी जहन्नम की वजह से होता है, हदीस में आया। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में और जिन इलाकों में रहते थे वहाँ पर गर्मी बहुत ज़्यादा होती थी, तो आज भी तबीब लोग, डॉक्टर लोग, वो यही तशखीस करते हैं गर्मियों के बुखार की कि माथे पर पानी की पट्टियाँ करो, हाथ पाँव पर पानी की पट्टियाँ करो, ज़्यादा नहाओ, क्योंकि बस ये बुखार, ये भी गर्मी जहन्नम के सांस की वजह से। तो इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ने अल्लाह के नबी सल्लम की अहादीस बयान की और साथ कहा कि इसको पानी के साथ ठंडा करो। अलबत्ता ये देख लेना चाहिए कि ये बुखार है किस किस्म का, हर बुखार का इलाज पानी नहीं है, वो बुखार के जो गर्मी की वजह से होता है उसका इलाज पानी है। इमाम बुखारी का इन हदीसों से इस्तदलाल ये है कि जहन्नम बन चुकी है तो उसकी वजह से बुखार होता है ना, अगर जहन्नम अल्लाह ने बनाई ना होती तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुखार की निस्बत उस जहन्नम की तरफ ना करते। बाकी इन हदीसों पर हमारा ईमान है, हमारी नाकिस अकल इसको समझे या ना समझे, ये ईमान बिलगैब से ताल्लुक़ रखती हैं। इमाम बुखारी कहते हैं हमें बयान किया इस्माइल बिन अबी उवैस ने, वो कहते हैं मुझे बयान किया मालिक ने अबू ज़ैनात से, वो आरे से, वो अबू हुरैरा से रदी अल्लाह अन्हु, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नारुकुम जुज़ मिन सबईन जुज़ मिन नारी जहन्नम, ये जो तुम्हारी आग है ना, ये जहन्नम की आग का सत्तरवां हिस्सा है। क़ीला या रसूल अल्लाह, कहा गया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन कानत ला काफिया, अज़ाब देने के लिए तो ये दुनिया की आग ही काफ़ी थी। क़ाल फुद्दिलत अलैहिन्ना बितिस्अतिन वसित्तीन जुज़आ, ये उस आग के ऊपर 69 दर्जे ज़्यादा फजीलत दी गई है। कुल्लुहुन्ना मिस्लु हर्रिहा, इनमें से हर हिस्सा दुनिया की गर्म आग के बराबर है। इस हदीस के अंदर ये बयान हुआ है कि दुनिया की आग से जहन्नम की आग 70 गुना ज़्यादा है, और एक रिवायत के अंदर आता है 100 गुना। उलमा ने इसमें ये तोजी बयान की है कि ये मुहावरतन ये बात कही गई है, जिस तरह बंदा कहता है यार मैंने तुझे 70 दफ़ा समझाया तुझे समझ नहीं आ रही, तुझे मैंने 100 दफ़ा कहा तेरे खाने में बात नहीं बैठती, बंदा ऐसे कहता है ना, उससे मुराद अदद नहीं होता बल्कि उससे मुराद कसरत होती, तो बहुत दफ़ा तुझे समझाया। वो कहते हैं ये 70 का आदत भी कसरत के लिए बोला गया, वगरना इससे भी ज़्यादा नस्बत नहीं है दुनिया की आग को, उससे दुनिया की आग बहुत कमज़ोर है, और जहन्नम की, यानी कहते हैं दुनिया की सारी आग इकट्ठी की जाए, जितनी किस्म की आग है, वो बिजली की आग है, वो लकड़ी की आग है, वो कोयले की आग है, वो पत्थर की आग है, वो गैस की आग है, हत्ता के दुनिया में बाज आग ऐसी है जो फर्नसों के अंदर इस्तेमाल होती है जिसमें लोहा पिघलाया जाता है, वो चंद सेकंडों के अंदर लोहे को पिघला देती है, इतनी खतरनाक आग भी दुनिया में मौजूद है। एटम के अंदर जो एटम में इस्तेमाल होती है वो भी आग होती है, आग की कई किस्में हैं, दुनिया की जितनी आग की किस्में हैं ये सारी इकट्ठी कर ली जाए ना तो ये जहन्नम की आग का एक हिस्सा बनती है। और फिर जहन्नम की जो आग है वो इससे 100 गुना या 70 गुना ज़्यादा तेज़ है, एक एक हिस्सा इसका दुनिया की आग के बराबर। साहबा ने कहा अल्लाह के रसूल बंदों को अजाब देने के लिए तो ये दुनिया की आग ही काफ़ी थी, यही बंदे को मार देती है। फरमाया हाँ ऐसे ही है, लेकिन अल्लाह ताला ने जहन्नम की आग को दुनिया की आग से तेज़ किया। और बाज़ अहले इल्म ने इसकी तौजीह ये लिखी है ताकि रब के अजाब देने में और मखलूक के अजाब देने में फ़र्क हो, मखलूक जिस आग से अजाब दे सकती है वो दुनिया की आग है, और रब जिस आग का अजाब देगा वो आखरत की आग है। तो 70 गुना
अल्लाह ताला हमें इससे महफूज रखे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो 69 दर्जे से ज़्यादा और हर उसका एक एक जुज इसके जुज के बराबर है। तो अंदाज़ा करें दुनिया की आग दो गुना भी हो जाए तो बर्दाश्त नहीं, 4 हो जाए, 10 हो जाए, 20 हो जाए, 50 हो जाए, 60 हो जाए, 70 हो जाए, 100 हो जाए तो क्या कैफियत होगी। इमाम बुखारी कहते हैं कि हमें बयान किया कुतैबा बिन सईद ने, इमाम बुखारी का इस्तदलाल यही है कि अगर जहन्नम की आग मौजूद है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निस्बत बयान की ना, जब आग ही नहीं जहन्नम नहीं तो निस्बत कैसे हो सकती है। वो कहते हैं कि हमें बयान किया सुफियान ने, वो आमर से, उन्होंने सुना अता को, वो ख़बर देते हैं सफ़ान बिन याला से, वो अपने वाली से, उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना आप पढ़ रहे थे मिंबर पर, वना दो या मालिक, वो आवाज़ लगाएंगे ए मालिक, जहन्नम का दरोगा है मालिक, उस मनासबत से इसको यहाँ पर जिक्र किया। और इस बाब की आखिरी हदीस इमाम बुखारी कहते हैं हमें बयान किया अली ने, वो कहते हैं हमें बयान किया सुफियान ने आमर से, वो अबू वाइल से, वो कहते हैं कील अली उसामा था, उसामा के लिए कहा गया लव अतीता फलानन फकल्लमता हो, अगर तू इसके पास जाए और इससे गुफ्तगू करे, यानी उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के पास, काला इन्नकुम लतरौना अन्नी ला उकल्लिमुहु इल्ला उस्मिउकुम, तुम ये समझते हो कि मैं उसे बात नहीं करता हूँ, सिर्फ तुम इसी सूरत में समझते हो कि मैं तुम्हारे सामने ही बात करूँ तो मानते हो तुम, इन्नी उकल्लिमुहु फिसर, मैं उससे तन्हाई में बात करता हूँ, दून अन अफ्तह बाबन, मैं कोई दरवाज़ा नहीं खोलना चाहता, ला अकूनु अव्वला मन फतहहु, मैं ऐसा नहीं बनना चाहता जो फितने का दरवाज़ा खोलने वाला पहला शख्स हो, वला अकूलु लिरजुल, और ना मैं किसी बंदे को ये कहता हूँ अन का नाले या अमीरन, ये कि वो मेरे ऊपर अमीर है, इन्नहु खैरुन नासि बाद शै इन समेतुहु मिन रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि वो बेहतरीन है लोगों में से उस चीज़ के बाद जिसको मैं अल्लाह के रसूल से सुन चुका हूँ। आपने कालू, लोगों ने कहा वमा समेतहु यकूलु, तूने अल्लाह के नबी से क्या सुना है, काला समेतहु यकूलु युजाउ बिर्रजुल यौमिल क़ियामा, क़ियामत के दिन एक आदमी को लाया जाएगा, फ़युल्क़ा फ़िन्नार, उसे आग में फेंका जाएगा, फ़तन दलिक़ु अक़ताबुहु फ़िन्नार, उसकी जो आंतें हैं वो पिघल के बाहर आ जाएंगी आग में, फ़यदूरु कमा यदूरुल हिमारु बिरहाहु, वो अपनी आंतों के गिर्द यूँ चक्कर लगाएगा जैसे गदा चक्की के गिर्द चक्कर लगाता है, फ़यजतमि अहलुन्नार अलैहि, आग वाले उस पर जमा होंगे, फ़यकूलुन या फ़लान मा शानुक, वो कहेंगे या फ़लाँ क्या मसला तुझे, अलैसा कुन तअमुरु बिलमारूफ व तनहाना अनिल मुनकर, तो नेकी का हुक्म देता था बुराई से रोकता नहीं था, काला कुन तो आमुरुकुम बिलमारूफ वला आती ही, मैं तुम्हें नेकी का कहता था खुद नहीं करता था, व अनहाकुम अनिल मुनकर व आती ही, मैं तुम्हें बुराई से रोकता था और ख़ुद मैं वो करता था। इसके रवायत किया गुंदुर ने शोबा से, उसने आमज से। इस हदीस का मफहूम और इमाम बुखारी का इस्तदलाल, मफहूम इसका यह है कि वलीद बिन उतबा उस्मान रदी अल्लाह अन्हु का जो है वो रज़ाई भाई था, उससे लोगों को गिले शिकवे थे और उसकी वजह से उस्मान रदी अल्लाह अन्हु के ख़िलाफ़ बहुत सारी चेम गोयाँ हो रही थी। उसामा बिन जैद जो थे ये उस्मान रदी अल्लाह अन्हु के करीब थे, लोगों ने इनसे कहा कि तू जाके इससे बात क्यों नहीं करता, इससे से मुराद मुसलमानों के अमीर उस्मान रदी अल्लाह, तो उस्मान रदी अल्लाह से गुफ्तगू क्यों नहीं करता इस मसले पर। वो आगे से कहने लगे अच्छा मैं, तुम ये समझते हो कि मैं तुम्हारे सामने बात करूं, हुक्मरान से तुम्हारे सामने बात करूं और मैं शर का दरवाज़ा खोल दूं और लोगों में जुर्रत पैदा कर दूं, मैं तो उससे खलवत में बात करूंगा, क्योंकि असहाब इकतदार से बात करने का तरीका ये है कि उनसे तन्हाई में बात की जाए। जब आप लोगों के सामने इस्लाह का नाम लेकर यूं बयान करेंगे ना तो इसमें शर गालिब होता है। जिस तरह के हमारे बाज़ खुतबा वो मिंबरों पे गले फाड़ फाड़ के कहते हैं हम तुम्हारी खैर खई कर रहे हैं और सारे लोगों को आग लगा रहे होते हैं, भड़का रहे होते हैं और कह रहे होते हैं हम तुम्हारी खैर खई कर रहे हैं। उसामा कहने लगे कि मैं उससे बात करूँगा लेकिन तुम्हारे सामने नहीं, मैं तो खलवत में करूँगा, क्यों, मैं शर का दरवाज़ा नहीं खोलना चाहता, मतलब कि तुम्हारे सामने बात करना हुक्मरान के ख़िलाफ़ एक शर का दरवाज़ा खोलना है, मैं उसको तन्हाई में जा कर मिलूँगा, मैं उस वक़्त उसको ये बात कहूँगा। और ये भी याद रखना मैं नहीं कहता कि कोई बंदा अमीर बन जाए तो वो दुनिया का सबसे बेहतर आदमी हो जाता है, कोई भी आदमी मेरा अमीर हो तो वो सबसे, बल्कि मैं हक बात हक ही कहता हूँ,
जहाँ पर कोई गलती हो मैं उसको गलती कहता हूँ, और जो दुरुस्त है मैं उसको दुरुस्त कहता हूँ। मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक हदीस सुनी है, मैं उस पर अमल करता हूँ। वो हदीस क्या है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन एक बंदे को लाया जाएगा, उसको जहन्नम के अंदर उसकी आंतें पिघल के बाहर आ जाएंगी, वो उसके गिर्द चक्कर लगाता होगा। लोग कहेंगे, यार तू तो बड़ा नेक था, तू तो बड़े नेकी के हुक्म बुराई से रोकता था। तो वो आगे से कहेगा, मैं नेकी का हुक्म देता था, खुद नहीं करता था, बुराई से रोकता था और खुद बुराई को करता था। वो कहते हैं, मैं ऐसा नहीं बनने वाला, मैं अगर बुराई से रोकने का हुक्म देता हूँ तो खुद भी रोकूंगा बुराई से और रुकूंगा भी। नेकी का हुक्म ना देना एक बुराई है, तो मैं ऐसा क्यों करूं जबकि मैं अल्लाह के नबी से यह हदीस सुन चुका हूं, और नेकी का हुक्म देता भी हूं और मैं नेकी करता भी हूं। बुराई से रोकना नेकी है, मैं क्यों ना करूं? अगर मैं नहीं करूंगा तो यह सजा है, मैं तो अल्लाह के नबी से सुन चुका हूं। यह थी मुराद इनकी, उसामा रजी अल्लाह अन्हु की। तो इमाम बुखारी का इस्तदलाल इसी कलमे से है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कैफियत बयान की कि एक आदमी के बारे में ऐसा होगा, यानी जैसे ही वो मरता है तो उसके साथ ये मामलात शुरू हो जाते हैं। तो इस मुनासबत से ये सारी अहादीस इमाम बुखारी तकरीबन वो लाए हैं जिसमें जहन्नम के वजूद का जिक्र है। बाकी ये जो मामला है ना आखिरी हदीस में, जो मैंने कहा कि उस्मान रदी अल्लाह अन्हु का वलीद बिन उतबा की वजह से, ये इंशाल्लाह आगे आएगा किताबुल फितन के अंदर, वहाँ पर इसकी तफसीली गुफ्तगू करेंगे कि वजह क्या थी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इन अहादीस को समझने की, इन पर ईमान रखने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा 'अल्लमतना वअल्लिमना मा यन्फ़उना वज़िदना इल्मा वआखिर दुआना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हदीस नंबर 3258 से लेकर 3267।